भाई आज फिर विजय कुमार वैद्य के पास आए। हाँ, आज दवाई नहीं पूछेंगे, रोज 10 प्रकार की कुट्टे जा दवाइयाँ का तो अनगिनत वो मतलब जानकार है। फिर मैं आज एक आप भाइयों से दर्शकों से प्रार्थना करना चाहूँ कि लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपने रोज रोज वीडियो नहीं मिले और ज्ञान मिले और लोगों को जानकारी हो। तो वैद्य जी का यही है भाई। और जो हम लाइक करा है जो गलत बात ने गलत उनमें तो हम लाइक करा, एक मानव सेवा के लिए थोड़ा समय दे दो, थारा भी अंशदान हो, धर्म हो। इसलिए बढ़िया बात को बढ़ावा देने के लिए वैद्य जी बार बार जोर डालने हैं। वैद्य जी का भी हौसला बढ़ाए और एक मानव सेवा में कम पैसे में इलाज करे, बिल्कुल कम खर्चे में और स्थायी इलाज करे।